कुछ लोगों के तो बोलने से घाटा होता है कंपनी। कुछ लोग चुप हो जाए तो कंपनी आगे निकल जाएगी। कुछ लोग बात करना बंद कर दे, कंपनी बहुत दूर चली जाएगी। कुछ लोग चुप हो जाए, इसमें भलाई है कंपनी। मत बोलिए, चुप हो जाइए। आपका चुप रहना है, मुझे लगता है चुप रहने के लिए भी सैलरी मिलनी चाहिए कि सर इस बार मैंने कोई गलत बात नहीं बोली, ले लो भैया, थोड़ा ज्यादा लो। हाँ कि सर इस बार मैंने सिर्फ अच्छी अच्छी बातें की, थोड़ा ज्यादा लो। हाँ आप बताइए ये प्रॉब्लम है या नहीं, बताइए क्या ये प्रॉब्लम नहीं है? नहीं है, ये प्रॉब्लम है। आपको पता है इससे क्या होता है? इससे सबसे ज्यादा क्या, इससे एनर्जी खराब होती है।